गुड इवनिंग टू ऑल नर्सिंग ऑफिसर। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। बहुत दिन के बाद हम फिर से स्टार्ट किए हैं। ठीक है, तो हम आज इस वीडियो में क्या डिस्कस करेंगे, बेसिक ऑफ वेंटिलेटर। ठीक है, ये वेंटिलेटर का जो थ्योरी है, ठीक है, हम लोग ऑलरेडी प्रैक्टिकल डिस्कस कर चुके हैं। तो जो थ्योरी है, अगर किसी को थ्योरी के क्लास चाहिए तो ये वीडियो में आपको मिल सकता है कि वेंटिलेटर कैसे काम करता है, उसका मोड क्या है, क्या क्या इंडिकेशन क्या है, और हम लोग वेंटिलेटर कैसे सेट करते हैं। ठीक है, तो पहले हम देखेंगे वेंटिलेटर क्या है। वेंटिलेटर क्या है? ये एक मैकेनिकल डिवाइस है जो क्रिटिकल केयर में, आईसीयू में यूज होता है। ठीक है, तो हम वेंटिलेटर कब यूज करते हैं? जब एक पेशेंट जब पेशेंट इज अनेबल टू टेक देयर ओन ब्रीथ। ठीक है, कब वेंटिलेटर यूज करते हैं? अगर एक पेशेंट जब अपनी तरफ से सांस नहीं ले सकता है, ठीक है, खुद सांस नहीं ले सकता है, तब हम वेंटिलेटर यूज करते हैं। ठीक है, तो इसका इंडिकेशन क्या है? वेंटिलेटर का क्या क्या इंडिकेशन है वो देखेंगे। तो कब हमको वेंटिलेटर यूज करना है, ठीक, क्या है इंडिकेशन। तो कब वेंटिलेटर यूज होता है? ज्यादातर ओटी में यूज होता है। ठीक है, क्या है? प्लान क्रिटिकल सर्जरी। अगर पेशेंट का कुछ सर्जरी होगा, माइनर सर्जरी में यूज नहीं होता है, अगर कुछ क्रिटिकल बड़ा सर्जरी है, तब हम क्या करते हैं, पेशेंट को फुली सेडेट करके सर्जरी करते हैं, उसको एनेस्थीसिया दिया जाता है, मसल रिलैक्सेशन दिया जाता है, तब क्या होता है, हम लोग पेशेंट को वेंटिलेटर में देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्या है? न्यूरोलॉजिकल कंडीशन। न्यूरोलॉजिकल डिजीज। ठीक है, अगर पेशेंट का न्यूरोलॉजिकल कुछ प्रॉब्लम है, अगर पेशेंट का ब्रेन स्टीम में कुछ दिक्कत है, ठीक है, मेडुला ऑब्लांगेटा में कुछ अगर डिजॉर्डर है, ब्रेन में कुछ प्रॉब्लम है, तो पेशेंट खुद से सांस नहीं ले सकते हैं, तब हम उसी पेशेंट को क्या करते हैं, वेंटिलेटर में देते हैं। ठीक है, पेशेंट का जीसीएस अगर लेस देन जीसीएस 8 है, तब हम पेशेंट को वेंटिलेटर में देते हैं। फिर नेक्स्ट क्या है? अगर पेशेंट का रेस्पिरेटरी अरेस्ट है, क्या है? रेस्पिरेटरी अरेस्ट और कार्डियक अरेस्ट। ठीक है, अगर रेस्पिरेटरी और कार्डियक अरेस्ट है पेशेंट, तो हम उसको वेंटिलेटर में डालते हैं। नेक्स्ट क्या है? प्रॉपर ऑक्सीजन मेंटेन नहीं हो रहा पेशेंट का। ठीक है, ऑक्सीजन देने के बाद भी प्रॉपर ऑक्सीजन मेंटेन नहीं हो रहा है। ठीक है, तो क्या होता है? अगर पेशेंट का ब्राडीपिनिया है, ऑक्सीजनेशन, ठीक है, डिक्रीज हो रहा है, पेशेंट को हाई फ्लो देने के बाद कि बैकअप देने के बाद भी अगर पेशेंट का ऑक्सीजन मेंटेन नहीं हो रहा है, तब वो पेशेंट को हम वेंटिलेटर में डालते हैं। ठीक है, और कहाँ पे देते हैं, और कौन कौन सा कंडीशन में देते हैं? अगर सीवियर एसिडोसिस है, ठीक है, कहाँ पे देते हैं? एसिडोसिस और अल्कालोसिस में। ठीक है, अदर ये रेस्पिरेटरी हो और मेटाबॉलिक हो। अगर सीवियर है और पेशेंट का कॉन्शियस हो गया है, पेशेंट अनकॉन्शियस हो गया है, तो ड्यू टू एसिडोसिस हो या मेटाबॉलिक हो या रेस्पिरेटरी हो या अल्कालोसिस के मेटाबॉलिक और रेस्पिरेटरी हो, तो हम उसी पेशेंट को क्या करते हैं, वेंटिलेटर में देते हैं। ठीक है, तो ये सब कंडीशन है, जब हम इंडिकेशन है जब पेशेंट को हम लोग वेंटिलेटर में डालते हैं। ठीक है, तो वेंटिलेटर में जब डालते हैं, एक प्रोसीजर होता है। ठीक है, उस प्रोसीजर को बोलते हैं, वेंटिलेटर कैसे दिया जाता है, एक प्रोसीजर होता है, उसको बोलते हैं इंटुबेशन। ठीक है, क्या बोलते हैं उसको? इंटुबेशन। इंटुबेशन का मतलब क्या है? हम पेशेंट को क्या करते हैं, एक ईटी ट्यूब, एंडोट्रैकियल ट्यूब, ये एक क्रिटिकल प्रोसीजर है। ठीक है, हम क्या करते हैं, इसमें एक एंडोट्रैकियल ट्यूब एक आता है, ठीक है, जिसको ईटी ट्यूब इंटुबेशन में क्या क्या इक्विपमेंट चाहिए, उसका पूरा वीडियो मेरा यूट्यूब क्लास में ऑलरेडी मैं मेंशन कर चुका हूं, अगर किसी को चाहिए तो वो देख सकता है। तो क्या होता है, 80 ट्यूब
ये वैरायटी साइज में आता है, ठीक है, ऐसा कैलकुलेशन रहता है, सब कुछ डिस्कस करेंगे। तो ईटी ट्यूब एक लेते हैं और डॉक्टर लेता है, और एंडोट्रैकियल हम लोग का ओरली क्या करते हैं, उसको इंसर्ट करते हैं तो द ट्रैकिया, ठीक है, ट्रैकिया तक इंसर्ट करते हैं। ठीक है, सपोज ये पेशेंट का ओरल कैविटी है, इधर से हम लोग ईटी ट्यूब एक इंसर्ट करते हैं, ठीक है, इधर से ट्यूब रह गया ईटी ट्यूब, इधर ट्रैकिया तक हम लोग का जो कैरिना पार्ट रहता है, ठीक है, तब तक हम ट्यूब को इंसर्ट करते हैं, फिर इन्फ्लेट करके इधर ट्यूब फिक्स करते हैं, और ये जो ट्यूब रहा इसको हम किसके साथ कनेक्ट करते हैं, वेंटिलेटर के साथ कनेक्ट करते हैं। तो ये प्रोसीजर को हम जो ट्यूब डाला उसको बोलते हैं इंटुबेशन, ठीक है। जब ट्यूब निकालते हैं, और एक मेडिकल टर्म है, जब ट्यूब निकालते हैं उसको बोलते हैं एक्सट्यूबेशन, ठीक है, एंडोट्रैकियल ट्यूब जब निकालते हैं उसको बोलते हैं एक्सट्यूबेशन, ठीक है। तो इंटुबेशन कितना टाइप का है, अगर ओरली हम कर रहे हैं, ठीक है, एंडोट्रैकियल इंटुबेशन, अगर नाजाली कर रहे हैं तो नाजल इंटुबेशन। नाजल कब करेंगे, अगर पेशेंट का कुछ ओरल कैंसर है, ओरल कैविटी में अगर कुछ प्रॉब्लम है, अगर कुछ ऑब्स्ट्रक्शन है, तो हम उसी पेशेंट को क्या करते हैं, नाजल इंटुबेशन करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया इंटुबेशन। तो वेंटिलेटर में क्या होता है, हम लोग जब पेशेंट को वेंटिलेट करते हैं, वेंटिलेटर में एंडोट्रैकियल ट्यूब से कनेक्ट करते हैं, तो वेंटिलेटर में क्या करते हैं, हम लोग एक सर्टेन अमाउंट ऑफ एयर सेट करते हैं, ठीक है, एक अमाउंट ऑफ एयर सेट करते हैं, वो भी वॉल्यूम के हिसाब से, ठीक है, किसमें, एक वॉल्यूम ऑफ एयर हम लोग सेट करते हैं वेंटिलेटर में, ठीक है। तो ये वॉल्यूम ऑफ एयर क्या होता है, जो हम सेट किया फॉर ईच ब्रीथ, ठीक है, तो ये एक प्रेशर से डिलीवर होता है पेशेंट को, ठीक है। क्या होता है, जो वॉल्यूम ऑफ एयर हम लोग सेट किए हैं, वो वॉल्यूम क्या होता है, एक प्रेशर से डिलीवर होता है टू ईच ब्रीथ और रेट, ठीक है। क्या हुआ, हम लोग एक अमाउंट ऑफ एयर सेट किया जिसको वॉल्यूम ऑफ एयर बोला, ठीक है। वो वॉल्यूम ऑफ एयर क्या होता है, एक सर्टेन प्रेशर में, सर्टेन प्रेशर से पेशेंट को डिलीवर होता है एक सर्टेन रेट में, ठीक है, एक सर्टेन रेट में, ठीक है। देख लेते हैं एग्जांपल क्या है। सपोज हम पेशेंट को जो टाइडल वॉल्यूम होता है, सब डिस्कस करेंगे, टाइडल वॉल्यूम बोलते हैं, वो वॉल्यूम ऑफ एयर हम लोग नॉर्मली जो इनहेल करते हैं, जितना अमाउंट ऑफ एयर हम इनहेल करते हैं और एक्सहेल करते हैं उसको बोलते हैं टाइडल वॉल्यूम, ठीक है। तो एक 500 ml का हम लोग टाइडल वॉल्यूम सेट किया है, तो ये 500 का अमाउंट जो एयर सेट किया है वॉल्यूम, ये क्या होगा, एक सर्टेन प्रेशर में डिलीवर होगा, ठीक है, टू ए सर्टेन रेट, ठीक है, टू ए सर्टेन रेट, मतलब ये अमाउंट ऑफ वॉल्यूम ऑफ एयर एक सर्टेन प्रेशर से एक सर्टेन रेट में, जितना रेट सेट किया है, ठीक है, वो रेट में पेशेंट को डिलीवर होगा, ठीक है, समझ में आ गया। अभी देखते हैं कि जो वेंटिलेटर का वॉल्यूम है और प्रेशर है उसमें क्या अंतर है, ठीक है, कैसे करेक्शन होता है, हम लोग का वेंटिलेटर कैसे डिसाइड करता है वॉल्यूम और प्रेशर, ठीक है। तो करेक्शन बिटवीन वॉल्यूम एंड प्रेशर, ठीक है, ये क्या होता है, वॉल्यूम और प्रेशर के अंतर यह है कि एक चीज कांस्टेंट रहेगा, ठीक है, आइदर वॉल्यूम नहीं तो प्रेशर, ठीक है, एक चीज कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। अगर वॉल्यूम को अगर हम लोग डिसाइड किया, डॉक्टर अगर वॉल्यूम डिसाइड किया, ठीक है, तो प्रेशर डिसाइड करेगा वेंटिलेटर, ये याद रखना, ठीक है। सपोज हम लोग ने एक वॉल्यूम डिसाइड किया, एक 500 ml वॉल्यूम, उसको पेशेंट को 18 रेट में देना है, ठीक है, टाइडल वॉल्यूम 500 है, उसको 18 रेट में देना है, मतलब उसका ब्रीथ रहेगा 18 पर मिनट
वॉल्यूम रहेगा 500 ml ऑफ एयर रहेगा, ठीक है, ईच ब्रीथ में। तो ये हम लोग डिसाइड किया, ठीक है, लेकिन ये जो वॉल्यूम है, इसका जो प्रेशर, कितना प्रेशर में वॉल्यूम डिलीवर होगा, वो डिसाइड करेगा वेंटिलेटर, ठीक है। तो इधर कांस्टेंट क्या रहा हम लोग का, वॉल्यूम, ठीक है, वॉल्यूम कांस्टेंट रहा और प्रेशर इसमें क्या होगा, वेरिएबल रहेगा, ठीक है। क्यों प्रेशर वेरिएबल रहेगा, हम लोग जितना टाइडल वॉल्यूम सेट किए, सपोज 500 सेट किए हैं, तो सपोज पेशेंट का जो हम लोग ईटी ट्यूब डाला है, ईटी ट्यूब में कुछ ब्लॉक है, ठीक है। तो क्या है, वेंटिलेटर हम लोग ऑलरेडी 500 ml वॉल्यूम सेट कर चुके हैं, तो वेंटिलेटर का काम क्या है, उसको डिलीवर करना ही करना है, ये कांस्टेंट है, 500 ml वॉल्यूम जाएगा। लेकिन क्या है, हम लोग का जो प्रेशर है वो वेरिएबल क्यों होगा, जब ईटी ट्यूब ब्लॉक रहेगा तो ये अमाउंट ऑफ एयर उसको डालने में थोड़ा प्रेशर ज्यादा लगाना पड़ेगा, ठीक है, तब क्या होगा, प्रेशर इंक्रीज होगा, ठीक है। तब ये प्रेशर क्या है, वेरिएबल है, हम लोग का वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। तब वैसे ही हम जब वॉल्यूम ये हो गया, हम जब प्रेशर से पेशेंट को डालते हैं प्रेशर सपोर्ट में, तो प्रेशर क्या होता है, प्रेशर हम लोग डॉक्टर अगर सेट किया, एक चीज कांस्टेंट रहेगा, ठीक है, और वॉल्यूम अगर प्रेशर डॉक्टर सेट किया है, तो वॉल्यूम क्या होगा, वेंटिलेटर डिसाइड करेगा कि कितना वॉल्यूम पेशेंट को देना है, ठीक है। अगर 12 सेंटीमीटर ऑफ H2O प्रेशर डिसाइड किया है, तो ये 12 सेंटीमीटर प्रेशर में वेंटिलेटर डिसाइड करेगा कि मुझे कितना वॉल्यूम ऑफ एयर पेशेंट को डिलीवर करना है, ठीक है। तो इसमें क्या डिफरेंट हुआ, इसमें प्रेशर क्या है, कांस्टेंट है, वॉल्यूम वेरिएबल रहेगा, ठीक है। अगर पेशेंट का लंग्स कॉम्प्लायंस है तो वॉल्यूम डिक्रीज होगा, ठीक है। अगर स्टीप लंग्स है तो वॉल्यूम क्या होगा, इंक्रीज होगा, ज्यादा एयर लगेगा पेशेंट को, ठीक। अगर कॉम्प्लायंस लंग्स है, कॉम्प्लायंस है तो वॉल्यूम क्या रहेगा, डिक्रीज रहेगा। अगर स्टीप लंग्स है तो क्या होगा, वॉल्यूम ज्यादा लगेगा, ठीक है। तो इसमें प्रेशर कांस्टेंट रहा, वॉल्यूम क्या रहा, वेरिएबल रहा, ठीक है। तो ये रहा हम लोग का प्रेशर और वॉल्यूम के करेक्शन जो वेंटिलेटर में रहता है, ठीक है। अभी देखेंगे हम लोग का मोड क्या है, ठीक है। मोड, वेंटिलेटर का जो मोड है हम एक एक करके डिसाइड करेंगे, ठीक है, उसको सेटिंग भी कैसे करते हैं डिसाइड करेंगे। तो मोड में फर्स्ट आया CMV मोड, CMV, ठीक है। नेक्स्ट असिस्ट कंट्रोल, असिस्ट कंट्रोल, CMV का प्रॉब्लम क्या है, कंट्रोल, ठीक, मैंडेटरी वेंटिलेटर, ठीक है। एसी का असिस्ट कंट्रोल, ठीक है। थर्ड SIMB, SIMB का सिंक्रोनाइज, सिंक्रोनाइज इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेटर, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, एक स्पॉन्टानियस मोड है, स्पॉन्टानियस, स्पॉन्टानियस मोड, स्पॉन्टानियस मोड का भी इसका डिवाइड है, उसका पार्ट है, हम डिसाइड करेंगे, ठीक है। तो ये क्या है, 4 मोड है, CMB, असिस्ट कंट्रोल, SIMB और स्पॉन्टानियस, ठीक है। एक एक करके हम देखेंगे कि इसका कब कब यूज होता है और इसका सेटिंग कैसे करते हैं, और किस किस पेशेंट को हम मोड डिसाइड करेंगे कि कौन सा पेशेंट को ये मोड देना है, ठीक है। तो फिर हम लोग जो वेंटिलेटर सेटिंग करते हैं उसमें क्या क्या रहता है, ठीक है, वेंटिलेटर सेटिंग में क्या क्या रहता है वो देखेंगे, ठीक है। बाद में फिर मोड हम डिस्क्राइब करेंगे। तो फर्स्ट रहा वेंटिलेटर सेटिंग, वेंटिलेटर सेटिंग में क्या क्या रहता है, एक
रेट रहता है, ठीक है, एक टाइडल वॉल्यूम रहता है, ठीक है, टाइडल वॉल्यूम, फ्रैक्शन ऑफ ऑक्सीजन रहता है और एक पीब रहता है। ये मैंडेटरी ये सब चीज है, ठीक है, हम लोग को सेट करना पड़ता है, ठीक है। तो ये 4 चीज हमको देखना है कि कैसे सेट करना है, ठीक है। तो पहले देखते हैं रेट। रेट आपका वेंटिलेटर में एफ के सिंबल से आता है, ठीक है, एफ में। तो रेट जो है वो वेंटिलेटर में आपका एफ हिसाब से आएगा, ठीक है, उसका सिंबल है उधर, सब वेंटिलेटर में एफ रहता है, फ्रैक्शन ऑफ ब्रीथ और फ्रैक्शन ऑफ रेट, ठीक है। तो रेट हम कितना सेट करते हैं? नॉर्मली हम लोग 60 to 20 ब्रीथ पर मिनट रेट सेट करेंगे, ठीक है। एक्चुअली रेट हम पेशेंट का क्लिनिकल कंडीशन को देख के सेट करते हैं। नॉर्मल रेट ये है, ठीक है। तो रेट कब ज्यादा करना है, कब कम करना है? अगर पेशेंट का ARDS है, ठीक है, ARDS है और आस्थमा है, तो उसी पेशेंट को हम लोग क्या होता है, ARDS अगर पेशेंट है तो उसको हम लोग थोड़ा जो रेट रहता है वो क्या करते हैं, ज्यादा देते हैं, ठीक है। तो आप लोग मिनिमली 16 to 20 जो नॉर्मल है ये देंगे, ठीक है। अगर जिस पेशेंट को आस्थमा है, ठीक है, आस्थमा COPD पेशेंट को क्या करते हैं, हम लोग ब्रीथ थोड़ा कम देते हैं। अदर हम लोग कितना देंगे, 14 to 16 ब्रीथ सेट करके हम लोग मेंटेन करके पर ब्रीथ पर मिनट हम सेट करेंगे, ठीक है। लेकिन ये जो ब्रीथ है तुमको क्या करना है, पेशेंट का क्लिनिकल कंडीशन और ABG के स्टेटस को देख के रेट सेट करना है। अगर सीवियर रेस्पिरेटरी एसिडोसिस है, ठीक है, अगर तुमको CO2 वॉश आउट करना है तब क्या कर सकते हो, तुम रेट को बढ़ा सकते हो, ठीक है। और अगर पेशेंट स्पॉन्टेनियस में है, क्या SND में है, अगर पेशेंट खुद से ब्रीथ ले रहा है तो तुमको रेट मिडल रेट कम करना है, ठीक है। तो ये हो गया रेट। नेक्स्ट देखते हैं टाइडल वॉल्यूम। ठीक है, टाइडल वॉल्यूम क्या है, ये टाइडल वॉल्यूम, ठीक है। टाइडल वॉल्यूम क्या होता है, जब हम एक ब्रीथ में जितना एयर सांस लेते हैं, जितना एयर जाता है, जितना एयर छोड़ते हैं, उसको बोलते हैं टाइडल वॉल्यूम। एक वॉल्यूम ऑफ एयर है, ठीक है, जो हम इनहेल और एक्सहेल करते हैं, ठीक है, मतलब ईच ब्रीथ में, उसको बोलते हैं टाइडल वॉल्यूम। नॉर्मली टाइडल वॉल्यूम कितना रहता है, 500 ml। नॉर्मली हम लोग अभी जो इनहेल कर रहे हैं, एक्सहेल कर रहे हैं, उसका रेट है, वॉल्यूम है 500 ml, ठीक है। तो वेंटिलेटर में कितना सेट करना है टाइडल वॉल्यूम? अगर इसको वेंटिलेटर में सेट करने के लिए हम लोग का एक कैलकुलेशन है, ठीक है, पेशेंट का हाइट वेट देख के हम लोग कैलकुलेट करते हैं। तो इसका फॉर्मूला है, दो मेल कैंडिडेट के लिए और फीमेल कैंडिडेट के लिए अलग अलग फॉर्मूला है, ठीक है। ये क्या होता है, 50 kg 50 kg फॉर 50 kg, एक मिनट, 50 kg प्लस 2.3 इंटू हाइट इन सेंटीमीटर माइनस 60, ठीक है। तो ये है मेल के लिए फॉर्मूला है। अगर मेल क्लाइंट है तो 50 kg प्लस 2.3 हाइट इन सेंटीमीटर माइनस 60। फीमेल के लिए क्या है, 45 kg प्लस 2 माइनस 3 इंटू हाइट इन सेंटीमीटर माइनस 60, ठीक है। तो ये थ्योरिकल फॉर्मूला है, लेकिन ये ज्यादातर यूज नहीं होता है, क्योंकि क्रिटिकल केयर में पेशेंट को जल्दी वेंटिलेटर में डालना है, तो ये फॉर्मूला बहुत लेट होता है, बहुत रेयर होता है। एक जो नॉर्मल फॉर्मूला होता है वो होता है कितना, अगर एक पेशेंट आया है तो उसको हम क्या करते हैं, जब टाइडल वॉल्यूम डिसाइड करते हैं तो 6 to 8 ml पर kg बॉडी वेट, ठीक है। कितना सेट करते हैं, 6 to 8 ml जो एयर है टाइडल वॉल्यूम डिसाइड करते हैं
सपोज एक 50 kg का एक पेशेंट आया है, उसको इंट्यूबेट करना है, तो टाइडल वॉल्यूम 6 to 8 के बीच में हम लोग को कैलकुलेट करना है। ठीक है, सपोज 8 देना है तो 50 into 8 400 ml टाइडल वॉल्यूम हम उसको दे सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया टाइडल वॉल्यूम का सेटिंग। नेक्स्ट देखते हैं FiO2। ठीक है, क्या था FiO2, फ्रैक्शन ऑफ ऑक्सीजन। ठीक है, ये नॉर्मली क्या होता है, ये भी हम डिसाइड करते हैं FiO2 कि पेशेंट का क्रिटिकल कंडीशन देख के हम लोग डिसाइड करते हैं। ठीक है, और टाइडल वॉल्यूम भी ऐसे एक चीज रहेगा, टाइडल वॉल्यूम भी हम लोग पेशेंट का कंडीशन देख के डिसाइड करते हैं। ठीक है, अगर कब टाइडल वॉल्यूम आपको ज्यादा देना है और कब टाइडल वॉल्यूम आपको कम देना है। ठीक है, तो अगर पेशेंट का अगर लंग्स इंजरी पेशेंट है, ठीक है, तो उनको हम लोग टाइडल वॉल्यूम ज्यादा नहीं देख सकते हैं, वो थोड़ा उसको कम टाइडल वॉल्यूम देना है। ठीक है, नेक्स्ट क्या था FiO2, फ्रैक्शन ऑफ ऑक्सीजन। ये पेशेंट का क्रिटिकल कंडीशन देख के और एबीजी का स्टेटस देख के सेट करना है। नॉर्मली ये 80 to 100% रहता है। ठीक है, पेशेंट का अगर सैचुरेशन फॉल हो रहा है, अगर मेंटेन नहीं कर रहा है तो ये बढ़ा सकते हैं 100 तक। ठीक है, अगर सैचुरेशन ठीक है तो उसको हम लोग ऑक्सीजन कम भी दे सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया 80 to 100 से हम लोग का सेट करना है FiO2। ठीक है, नेक्स्ट क्या है पीप। ये एक इंपोर्टेंट चीज है। पीप का फुल फॉर्म क्या है, पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर। ठीक है, पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर, ये क्या होता है, हम लोग जब एक्सहेल करते हैं, ठीक है, एक्सपायरेटरी प्रेशर, ठीक है, क्या है, जब एक्सप्रेशन करते हैं, ठीक है, तब क्या होता है, हम लोग का जो एल्वियोली है उसमें स्मॉल अमाउंट ऑफ एयर रह जाता है। ठीक है, कहां पे, एल्वियोली में। क्यों रहता है, ताकि ये जो एल्वियोली है ये कोलैप्स ना हो जाए। ठीक है, ये ओपन रहेगा तो नेक्स्ट ब्रीथ हम लोग को इनिशिएट करने के लिए हम लोग का इजी रहेगा। तो ये ओपन क्यों रहता है, टू बेटर ऑक्सीजनेशन और एक्सचेंज ऑफ गैस। ठीक है, ये ओपन रहेगा तभी प्रॉपर एक्सचेंज ऑफ गैस और ब्लड हो सकता है, इसलिए ये हमेशा हम लोग का नॉर्मली ओपन रहता है। ठीक है, कितना प्रेशर में रहता है, नॉर्मली 4 to 5 सेंटीमीटर ऑफ वाटर। ये नॉर्मल हम लोग को वेंटिलेटर में भी सेट करना है, तो हम लोग का ये प्रेशर मेंटेन करना है। ठीक है, तो पीप क्या हुआ है, एक पॉजिटिव प्रेशर है, एक्सपायरेटरी पॉजिटिव प्रेशर है, जहां पे एल्वियोली को ओपन करके रखता है। ठीक है, तो वेंटिलेटर में भी हमको ये सेट करना पड़ेगा ताकि एल्वियोली ओपन रहे और गैस एक्सचेंज ठीक से हो। तो नॉर्मल क्या है, 4 to 5 सेंटीमीटर ऑफ वाटर। तो इसको पीप को हमको कब इंक्रीज करना है, अगर पेशेंट ARDS है, ARDS पेशेंट है, एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम में है पेशेंट और इंट्यूबेट हुआ है, उसको वेंटिलेटर में है, तो आप लोग 14 सेंटीमीटर ऑफ वाटर तक पीप को इंक्रीज कर सकते हैं। ठीक है, कितना तक, 14 तक हम लोग इंक्रीज करेंगे। एक्चुअली ARDS में क्या होता है, हम लोग का जो लंग्स का जो एल्वियोली है इसमें फ्लूइड और पस भरा रहता है। ठीक है, उसके वजह से लंग्स कोलैप्स होता है, तो उसको ओपन करने के लिए हमको पीप थोड़ा ज्यादा देना पड़ता है। ठीक है, और अगर पेशेंट कब कम करना है, पीप इंक्रीज करना है ARDS में, और कम कब करना है, अगर पेशेंट को न्यूमोथोरैक्स है। ठीक है, अगर पेशेंट को न्यूमोथोरैक्स है तो हमको पीप ज्यादा नहीं देना है, कि पीप कम देना है। ठीक है, न्यूमोथोरैक्स हो गया कि ICP अगर ज्यादा है पेशेंट का, इंक्रीज ICP इंट्राक्रैनियल प्रेशर अगर ज्यादा है तो भी हम लोग को पीप ज्यादा नहीं देना है। ठीक है, तो ये हो गया पीप। अब हम लोग देखेंगे वेंटिलेटर का मोड क्या क्या है और ये कौन सा पेशेंट को कौन सा मोड डिसाइड करके देना है। ठीक है,